हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रेसिपी पिटारा में। आज हम बनाने वाले हैं काढ़ा। काढ़ा को बनाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए ये देख लेते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमने लिया है 20 से 25 तुलसी के पत्ते, 3 से 4 चम्मच गुड़ पाउडर, 2 चम्मच कुटा हुआ अदरक, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक, 15 से 20 नग लौंग के फूल, 30-35 दाने काली मिर्च के और 1 बड़ा चम्मच अजवाइन। यह एक ऐसा काढ़ा है जो बच्चों से लेकर बड़ों तक के लिए भी उपयोगी होता है। सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार के लिए बहुत ही कारगर और अचूक दवा है। आप चाहें तो इसे चाय की तरह हल्का गरम गरम सिप सिप करके पी सकते हैं। तो हमने पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है और उसमें 1 कप से माप करके 4 से 4.5 कप पानी उबलने के लिए रख दिया। ऐसे काढ़े दादी और नानी के ज़माने में अक्सर बनाए जाते थे और हर घर में उपयोगी भी माने जाते थे। तो हमने पानी को नाप करके उबलने के लिए रख दिया है। पानी जब हल्का गुनगुना हो जाए, देखिए पानी गुनगुना हो गया है, उसमें छोटे छोटे बबल्स बनने लगे हैं। अब इसमें तुलसी के पत्ते को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके डाल देते हैं और इसमें तुलसी के पत्ते के साथ लौंग और अदरक को भी डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर 10 मिनट तक लगभग पकने देंगे। काढ़ों को पकते हुए लगभग 10 मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम काली मिर्च कूट करके डाल देंगे और बाकी के जो भी इंग्रेडिएंट्स बचे हैं, काला नमक को छोड़ करके धीरे धीरे सभी को इसमें डाल देंगे और धीमी आंच करके कम से कम 20 से 25 मिनट तक इसे पकने के लिए छोड़ देंगे, जब तक कि काढ़ा उबलते हुए 1/4 भाग न बचे। जैसे कि हमने 4 कप पानी को रखा है तो कम से कम वह 1 कप बचना चाहिए, तभी यह काढ़ा कारगर सिद्ध होगा। अब इसमें सारी ज़रूरी चीज़ें डाल दी गई हैं। अब इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। ध्यान रहे कि चूल्हे का आंच बिल्कुल भी लो होना चाहिए, नहीं तो काढ़े का सारा पानी जल जाएगा और काढ़ा अच्छे से पक भी नहीं पाएगा। काढ़ा को पकते हुए लगभग 20 से 25 मिनट हो गए हैं। देखिए काढ़ा पक कर के बिल्कुल भी 1/4 भाग बचा हुआ है। अब इसमें काला नमक डाल करके 2 से 3 मिनट तक और भी पकने देंगे। दो से 3 मिनट हो गए हैं। अब इसे हम कप में छान लेते हैं। यदि बड़े लोगों को देना है तो चाय का आधा देंगे, जैसे कि चाय 1 कप पीते हैं तो आधा कप देना है, और अगर बच्चों को देना है तो उससे भी आधा कर देना है। यह एकदम आजमाया हुआ नुस्खा है। आप भी पीजिए, आनंद लीजिए और स्वस्थ रहिए। क्या ऐसे काढ़े का उपयोग आप लोग भी करते हैं? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए।